everybody. Welcome to another super cool, super awesome and absolutely amazing class जो कि हम लेने वाले हैं अभी इसी वक्त on this amazing platform of Vedantu called the online Pathshala. Yes, how you doing everybody? Are you doing well for yourselves? कैसे हो आप लोग सब? How's the josh? How's the energy? How are you doing? Yes, so cool, so cool, so cool, so nice, so happy to have you all on this amazing, amazing platform. और आप सबको पता है कि हमारी amazing, amazing, amazing Telegram group launch हो चुका है. आप में से हजारों बच्चे हमारे साथ वहां जुड़ चुके हैं और regular वहां पे हम doubt solving कर रहे हैं, वहां पे हम questions कर रहे हैं, polls कर रहे हैं, quizzes कर रहे हैं. तो चलो आज की एक और induction class start करते हैं. और आज की induction class का aim है, मैं एक molecular basis की induction ले चुकी हूँ जहां मैंने आपको एक amazing story सुनाई थी कि कैसे DNA बना था और थोड़े से experiments किए थे. I still very clearly remember कैसे हमने rat वाला experiment किया था. So this is part two of the induction class जहां पे मैं आपके कुछ बेसिक फंडे रिलेटेड टू जेनेटिक्स क्लियर करूंगी एंड देन द नेक्स्ट क्लास विल बी प्योरली फ्रॉम एनसीईआरटी. कूल एवरीबॉडी? यस. सो वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ द ऑनलाइन पाठशाला एवरीबॉडी. Please download the app because you will get free doubt solving, live classes, study materials, practice test. आप में से बहुत लोग हमारे साथ app पे भी जुड़ चुके हैं apart from obviously the Telegram group. आज की class का link आपको भेज दिया जाएगा in the comment section, right? So the link of the class will be shared with you in the comment section. Please don't forget to like, subscribe and share our channel because this is your love that we want. This is the energy which we require. So please like, subscribe, share करिए. यही हमें बताता है that जितना effort हम डाल रहे हैं, जितने you know with the kind of energy, zeal and enthusiasm when we are teaching, this is what is required to propel us. So please like, subscribe and share our चैनल. डन एवरीबडी, प्लीज डू दैट. ये रहा, यस, ऑलरेडी आप लोग ऑलरेडी हमारे साथ जुड़ चुके हो बट फिर भी हर क्लास में दिस इज द मेडिकल नीट वेदांतु टेलीग्राम ग्रुप. यस, और इसी ग्रुप से इस साल हम मतलब एकदम ऐसे हजारों रैंक्स आने वाले. यस एवरीबडी, सो दिस इज द लिंक. प्लीज क्लिक ऑन द लिंक. आई विल ऑल्सो मेक श्योर दैट द लिंक रीचेज यू थ्रू द कॉमेंट सेक्शन. सो प्लीज लिंक पे क्लिक करिए एंड जॉइन अस. राइट एवरीबडी, सो इफ आई हैव टू डू अ क्विक रीकैप ऑफ व्हाट वी डिड इन द लास्ट क्लास. लास्ट क्लास में आई टोल्ड यू अ स्टोरी ऑफ you know of the DNA. I told you little bit about Watson and Crick and how Watson and Crick ne 2 plus 2 is equal to 4 bola because there was a scientist jiske bare mein main aapko aaj ki class mein bataungi. The name of the scientist was Erwin Chargaff. Kya naam tha us scientist ka? You are absolutely right, Erwin Chargaff. ये एक chemist था, तो इसने chemical analysis of DNA करके दिखाया, right? ये हम आज की class में भी देखेंगे थोड़ा बहुत. Then there was another scientist, एक बहुत important, right, lady थी, Rosalind Franklin and Morris Wilkins. इन्होंने X-ray crystallography का experiment किया, जो मैंने आपको पिछली class में बताया था, और एक you know spiral सी photo ढूंढ निकाली which is referred to as the photograph number 51. And Rosalind Franklin and Morris Wilkins ने DNA के बारे में थोड़े inputs दिए. इनके inputs जोड़कर structure के बारे में बताने वाले were two scientists by the name of Watson and Crick who put across the structure of DNA किस साल में? 1953 में. There's a magazine by the name of Nature, right, very famous scientific magazine by the name of Nature. इस मैगजीन में उन्होंने अपना आर्टिकल 1953 में पब्लिश किया. राइट एवरीबॉडी, सो इफ आई गो टू द साइट, वॉटसन एंड क्रिक, यू सी द लिटिल फोटोग्राफ देयर बिहाइंड, लुक एट दैट फोटोग्राफ. दिस is the structure of DNA as put forward by Watson and Crick in 1953. Pichli class mein maine aapko ye bhi bataya that how scientists were fighting whether DNA or protein is the genetic material. I told you about the scientist by the name of Frederick Mischer jinhone nucleon discover kiya, and we also did the Frederick Griffith experiment, the transforming principle experiment in detail. Any doubts? Anything that you've not understood till now? Should we begin one more induction lecture? It's a small, short, sweet, crisp induction lecture. Yes, everybody, chaliye, let's start, okay?
So before I begin with the induction lecture, I want to find out कि आप लोग किस level पर हैं. हमारी बातें होती जा रही है Telegram group में. So I want to see whether you have read and come. I always tell you थोड़ा सा पढ़कर आना, right? थोड़ा सा एक बार NCERT देख के आना. So small quiz on your screen. Let me see whether you can answer this very simple question or not. इसके basis पे I'll be able to gauge your level and then we will be able to proceed with our class. Small quiz question on your screens. Now, come on. The model of DNA was proposed by, in fact, तीनों का नाम आपने सुना होगा. Was it Watson and Crick? मैंने अभी आपको फोटो दिखाई थी. Was it Robert Hooke or Sheldon and Swan? It has to be on my screen. Answers, come on. Well answered. Super cool. Yes, obviously, it has to be Watson and Crick. Robert Hooke ने 1665 में एक बुक लिखी थी. The name of the book was Micrographia. क्या नाम था बुक का? Micrographia. In this book, he is talking in detail about the cell. So, cell was discovered by him. Sheldon and Swan gave the cell theory. So, it was but obviously scientists by the name of Watson and Crick जिन्होंने 1953 में मॉडल ऑफ डीएनए डिस्कवर किया था. कूल. चलिए. नाउ बिफोर आई गो एनी फर्दर, यस एंड बिफोर हम और एक्सपेरिमेंट्स करेंगे आज, मेसलसन एंड स्टाल एक्सपेरिमेंट करेंगे, रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए करेंगे. एरविन चारगाफ एक बायोकेमिस्ट था जिन्होंने बहुत स्टडीज की थी. तो इन सबकी स्टडीज और इन सबके बेसिस के ऊपर हमारे दिमाग में एक बात तो एकदम मतलब ठप्पा लग जाना चाहिए, निश्चिंत होनी चाहिए एंड वी शुड बी अवेयर ऑफ दैट थिंग. वो चीज ये है कि जो डीएनए है वो तीन चीजों का बना हुआ होता है. किस चीज का बना होता है? डीएनए जो है वो तीन चीजों का बना होता है. मुझे आपके साथ बहुत एक्सपेरिमेंट्स भी करने हैं डीएनए वाले. अभी तो हमने सिर्फ दो एक्सपेरिमेंट्स किए, एक फ्रेडरिक मिशर का एक्सपेरिमेंट और एक फ्रेडरिक ग्रिफिथ का ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल. पर मुझे ये पता है, अब मैं आपको एक्सपेरिमेंट्स करूंगी इन फ्यू क्लासेस. ये लेक्चर बड़ी मतलब ऐसे फ्लो ही चल रहा है तो इसको फ्लो ही चलाते हैं और बीच में हम कुछ एक्सपेरिमेंट्स करेंगे. पर हमें ये पता है कि जो डीएनए है, इससे पहले कि हम स्ट्रक्चर करें और थोड़े एक्सपेरिमेंट्स करें, हमें ये पता होना चाहिए कि जो डीएनए है वो तीन चीजों का बना होता है. वो तीन चीजें क्या होती हैं? सो जो डीएनए है ना वो तीन चीजों का बना होता है. देखो, मैंने आपको पिछली क्लास में भी कहा था कि मैं साइड में आई एम लीविंग सम स्पेस फॉर थिंग्स टू बी रिटन डाउन. ये जो चीजें मैं साइड में लिख रही हूं ये आपके नोट्स बनेंगे. सो डीएनए इज मेड अप ऑफ अ शुगर, इट्स मेड अप ऑफ अ बेस. Right, everybody, please copy this down. And it's made up of a phosphate. मुझे पहले ही बहुत comments और compliments मिल रहे हैं that you like my storytelling way of teaching. कैसे हम diagrammatically flowy way. मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि हमें हफ्ता 10 दिन तो लग जाएगा, but by the end of molecular basis, we will all become like James Bond of molecular basis of genetics. So ध्यान से सुनिए. DNA is made up of three things. क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ? SBP कि डीएनए बना है आपके शुगर से, डीएनए बना है बेस से और डीएनए बना है आपके फॉस्फेट से. इन तीनों चीजों से डीएनए बना. इट्स मेड अप ऑफ अ शुगर, इट्स मेड अप ऑफ अ बेस एंड इट्स मेड अप ऑफ अ फॉस्फेट. ये जो शुगर होती है ये पेंटोज शुगर है. कौन सी शुगर है? पेंटोज. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय पेंटोज? इट्स मेड अप ऑफ 5 carbons. हाउ मेनी carbons? इट्स अ 5 carbon sugar. The bases are adenine, thymine, guanine and cytosine. ये 4 bases हैं. Adenine, thymine. ये base किसके बने होते हैं? ये bases nitrogen के बने होते हैं. किसके बने होते हैं बच्चों? इसीलिए देखो हर एक चीज का कितना logical meaning है. इसीलिए nitrogen एक macronutrient है. क्या है ये? एक मैक्रो न्यूट्रिएंट. मैक्रो न्यूट्रिएंट मतलब वो चीज जो हमें ज्यादा मात्रा में चाहिए. इट्स अ मैक्रो न्यूट्रिएंट, राइट? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम हमारे लिए मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं. क्यों ज्यादा मात्रा में चाहिए? बिकॉज हर एक सेल के पास डीएनए होगा और डीएनए में नाइट्रोजनस बेस पेयर्स होंगे, तो ये मैक्रो न्यूट्रिएंट है, राइट? और फॉस्फेट बना होता है, यस, फॉस्फेट. ये फॉस्फेट एसिडिक होता है. हर एक चीज का मतलब समझिए. अगर आप डीएनए और डिटेल में पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा, यस, कि डीएनए में कहीं ना कहीं हम हिस्टोन प्रोटीन्स यूज करते हैं. क्या यूज करते हैं हम?
हिस्टोन प्रोटीन्स, ये जो हिस्टोन प्रोटीन्स होते हैं ये बेसिक होते हैं. क्या होते हैं? बेसिक. ये बेसिक क्यों है इनको मैं बाद में बताऊंगी आपको. ये डीएनए को रैप अप करने में मदद आते हैं. ये बेसिक इसलिए हैं क्योंकि H3PO4 एसिडिक है तो मुझे इसको न्यूट्रलाइज करना है. क्या आपको कहानी समझ में आई? कितना इजी है और कैसे एक चीज दूसरी चीज के साथ ब्यूटिफुली इंटरवोवन है. इज दैट क्लियर एवरीबडी? सो द डीएनए इज मेड अप ऑफ थ्री थिंग्स. व्हाट आर द थ्री थिंग्स? एक है शुगर. शुगर कितने कार्बन की है? 5 कार्बन की है. 5 कार्बन की शुगर को क्या कहेंगे? पेंटोज. अब शुगर का नाम क्या है? थोड़ा एक्स्ट्रा पढ़ते हैं. शुगर का नाम क्या है? शुगर का नाम है डी ऑक्सी. ये वर्ड समझ में आ रहा है आपको? डीऑक्सी राइबोज. तो डीऑक्सी का क्या मतलब हुआ? डीऑक्सी का मतलब हुआ एक ऑक्सीजन कम है. डी फॉर डेफिशिएंट, राइट? बच्चों भले ही क्लास में मैं आपको एक स्लाइड कराऊं, आपको अभी तक हमारी इंटेंट पता चल जानी चाहिए. हमारी इंटेंट है पूरे हिंदुस्तान को पढ़ाना. हमारी इंटेंट है इंडिया को एक नया इंडिया बनाना. और इसके लिए आपको डिटेल में करवाना. हम आपको सुपरफिशियली नहीं कराएंगे. जो चीज पढ़ाएंगे वी विल मेक श्योर यू नो द डिटेल्स ऑफ इट. यस, अ थम्स अप फॉर आवर इंटेंट एंड अ थम्स अप फॉर द लाइक्स ऑन आवर पेज. यस एवरीबॉडी, चलिए. सो डीऑक्सी का मतलब है एक ऑक्सीजन कम. कहां से कम करोगे आप उस एक ऑक्सीजन को? डीऑक्सी राइबोज. इसमें कितने कार्बन है? ये 5 कार्बन की शुगर है. तो आप एक ऑक्सीजन दूसरे नंबर कार्बन से कम कर दोगे. एमसीक्यू क्वेश्चन. इज दैट क्लियर? तो दोबारा करते हैं. डीएनए कितनी चीजों का बना है? मैंने आपको बोला शुगर, बेस, फॉस्फेट. कौन सी शुगर है? डीऑक्सीराइबोज. कितने कार्बन होते हैं डीऑक्सीराइबोज में? 5. दूसरे कार्बन की क्या खासियत है? 1 ऑक्सीजन लेस. कितने बेसिस हैं? 4. एडिनिन, थाइमिन, ग्वानिन, साइटोसिन. क्या खासियत है बेस की? दे आर मेड अप ऑफ नाइट्रोजन. नाइट्रोजन क्या है? मैक्रोन्यूट्रिएंट. क्योंकि हर सेल के पास डीएनए होगा और हर सेल के डीएनए में नाइट्रोजन. बेस हो गया. थर्ड चीज क्या है? फॉस्फेट. फॉस्फेट क्या होता है? H3PO4. क्या खासियत है उसकी? व्हाट इज द स्पेशलिटी ऑफ H3PO4? इट इज एसिडिक. तो हम हर एक सेल को अपनी बॉडी में एसिडिक रख सकते हैं? नो. सो वी नीड टू न्यूट्रलाइज इट. न्यूट्रलाइज कौन करेगा? हिस्टोन प्रोटीन्स. वो डीएनए को रैप करने के भी काम आएगा, डीएनए को बांधने के, डीएनए को पैक करने के काम आएगा. इट इज न्यूट्रल. इज दिस क्लियर? सो डीएनए इज मेड अप ऑफ थ्री थिंग्स. वी नो इट. व्हाट आर द थ्री थिंग्स व्हिच मेक डीएनए? शुगर, बेस एंड फॉस्फेट. इधर आ जाओ दोबारा. सो यू नो इन डिटेल दैट द डीएनए इज मेड अप ऑफ शुगर, बेस, फॉस्फेट. कोई डाउट? किसी को कोई डाउट इन दिस वेरी वेरी सिंपल थिंग? डीएनए में साइड में आ गई हूं पूरा, मैं सिर्फ लिख रही हूं. डीएनए इज मेड अप ऑफ शुगर, बेस एंड फॉस्फेट. जब शुगर और बेस होता है, मैं साइड में आ गई हूं. यस, आई एम गोइंग टू द साइड. ओके, सो जब शुगर पीकबू. So, जब शुगर और बेस होगा उसको न्यूक्लियोसाइड कहेंगे. क्या कहेंगे? न्यूक्लियोसाइड. और जब शुगर, बेस और फॉस्फेट तीनों बिल्डिंग ब्लॉक्स होंगे उसको कहेंगे न्यूक्लियोटाइड. दिस इज ऑल्सो अ एमसीक्यू क्वेश्चन. इज दैट क्लियर? आर यू स्माइलिंग लाइक माई स्माइली? सो वेन यू हैव शुगर प्लस बेस, it's called a nucleoside. When you have a sugar, a base and a phosphate, it's called as nucleotide. Is that clear? So DNA is made up of nucleotide, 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 repeating nucleotides. Is that clear? Right? न्यूक्लियोटाइड्स रिपीट हो रहे हैं एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक न्यूक्लियोटाइड्स लगते जा रहे हैं. क्लियर एवरीबॉडी? सो ये क्या है आपका? शुगर, डीऑक्सी राइबोस. कितने कार्बन दिख रहे हैं आपको? 5 कार्बन दिख रहे हैं. क्या नाम है इस शुगर का? पेंटोज. दूसरे कार्बन की क्या खासियत होगी? 1 ऑक्सीजन लेस. ये क्या है आपका? फॉस्फेट ग्रुप. और ये क्या है? नाइट्रोजनस बेस मेड अप ऑफ एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और
थायमिन. अगर यही चीज आरएनए होता, एक और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन कर लेते हैं, राइट, ये हम कर लेते हैं ग्रीन पेन से, चलिए, या ब्लू पेन से. अगर यही आरएनए होता, दिखाई दे रहा है आपको? यस, दिख रहा है. अगर यही आरएनए होता, अगर यही आरएनए होता, ब्लैक पेन से लिख देती हूं, आरएनए रेड से लिख लिया, इससे लिख लिया ब्लैक से. अगर यही आरएनए होता तो शुगर जो होती वो राइबोज होती, ना कि डीऑक्सीराइबोज. ये भी 5 कार्बन की शुगर है, सेम, पर डीऑक्सी नहीं होता, राइबोज शुगर होती. और बेस जो होता, एडेनिन थायमिन नहीं होता, ग्वानिन साइटोसिल यूरैसिल होता. क्या होता? यूरैसिल. और फॉस्फेट तो सेम होता. इज दैट क्लियर? तो आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू क्लिक अ स्नैपशॉट ऑफ दिस, बिकॉज इसमें बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन है. डन. सो एक पेज पे हमने कितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन डिस्कस की हुई है. वॉटसन एंड क्रिक ने क्या बोला कि डीएनए के पास एक स्पेसिफिक बेस पेयरिंग है. ये मैं आपको बहुत डिटेल में और बहुत डिफरेंट तरीके से समझाना चाहती हूं. देखो बच्चों, जैसे ही मॉरिस विल्किंस और रोजालिंड फ्रैंकलिन ने कहा कि डीएनए ऐसा है, आप अगर फोटो 51 देखोगे तो ऐसी एक फोटो थी, उन्होंने कहा डीएनए ऐसा है, ये देखते ही किसी को भी पता चल जाएगा. आपने जैसे ही ये फोटो देखी, ये देखते ही किसी को भी पता चल जाएगा कि डीएनए का जो डायामीटर है, डीएनए का जो डायामीटर है वो डायामीटर कॉन्स्टेंट है. राइट? मतलब हमने उसको ट्विस्ट किया है, हमने उसका हेलिक्स बनाया है, पर डायामीटर को हमने कॉन्स्टेंट रखा है. ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है. मैंने डीएनए के डायामीटर को कॉन्स्टेंट रखा है. हम थोड़ा सा आगे जाते हैं, ये देखिए, क्या आपको डीएनए का डायामीटर कॉन्स्टेंट लग रहा है? डीएनए बेसिकली है कैसा? अब मैं वापस उस स्लाइड पे आऊंगी. क्या डीएनए 3 चीजों का बना हुआ है? कम ऑन, मुझे कमेंट्स में बताइए, देखते हैं कौन आंसर करता है. किन 3 चीजों का डीएनए बना है, बताओ. वेरी गुड. तो डीएनए बना है शुगर प्लस बेस प्लस फॉस्फेट, इन 3 चीजों का बना है. एवरीबडी यू अग्री विद मी? तो हम इसको बड़ा करके लिख लेते हैं. तो जो डीएनए है हमारा वो 3 चीजों का बना है. हमारा डीएनए बना है शुगर का, यस, हम इसको बड़ा कर लेते हैं. हमारा डीएनए बना है बेस का, यस, और हमारा डीएनए बना है फॉस्फेट का. लोगों ने कहा कि जो डीएनए है, लोगों ने कहा कि जो डीएनए वो सीढ़ी की तरह लग रहा है. तो बच्चों, क्या सीढ़ी का ये वाला पार्ट बैकबोन कहला सकता है, बताओ? यस. और क्या सीढ़ी का ये वाला पार्ट, बीच का पार्ट, स्टेप्स या रंग्स भी कहते हैं, इंग्लिश वर्ड रंग्स, जिससे हम ऊपर चढ़ेंगे, क्या ये वाला पार्ट स्टेप्स या रंग्स कहला सकता है? बिल्कुल कहला सकता है, क्यों नहीं? तो बच्चों, ये जो बैकबोन है, ये बैकबोन कहलाती है शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट. इसकी बनी हुई है आपकी बैकबोन. इज दैट क्लियर? आपकी बैकबोन ऑफ द डीएनए बनी हुई है शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट की. ये जो बीच के स्टेप्स हैं, ये बेसिस के बने हैं. किसके बने हैं? बेस के. किसके बने हैं? बेस. कौन से बेस? नाइट्रोजनस बेस. अब मैं आपको इतना ज्यादा सिंपल चीज और इतनी इंपॉर्टेंट चीज बताने वाली हूं कि अगर आपको वो समझ में आ गया, आपको मुझे प्रॉमिस करना पड़ेगा कि आप लाइक सब्सक्राइब बटन प्रेस करेंगे अभी. डन. ध्यान से सुनो बेटा, जो बेसिस है ना, अब मुझे सिर्फ बीच की चीज पे हम फोकस करेंगे अगले 10 मिनट. जो बीच के बेस हैं, प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनिए, जो बीच के बेस हैं, एडेनिन थायमिन ग्वानिन और साइटोसिन, ये बेस 2 तरह के, भूल जाओ प्यूरिन और पिरामिडिन. मैं आपको रेगुलर तरीके से पढ़ा ही नहीं रही हूं, भूल जाओ क्या प्यूरिन क्या पिरामिडिन. कुछ बेस के पास 2 रिंग्स हैं और कुछ बेस के पास 1 रिंग है. आपको पता है बेंजीन के पास रिंग होती है, सबको पता है, राइट? रिंग्स, राइट, केमिस्ट्री वाली रिंग्स ऐसे. तो कुछ बेस के पास 2 रिंग्स हैं, कितनी रिंग्स हैं? 2. और कुछ बेस के पास सिर्फ 1 रिंग है.
ठीक है, कौन है दो कौन एक छोड़ दो, सबसे सिंपल तरीके पे समझो बेटा। अगर मैंने इधर दो रिंग को दो रिंग के साथ जोड़ दिया तो टोटल रिंग चार हो जाएंगी। अगर मैंने दो रिंग को दो रिंग के साथ जोड़ दिया टोटल रिंग चार हो जाएगी, बाकी सब भूल जाओ। अगर मैंने एक रिंग को एक रिंग के साथ जोड़ दिया तो टोटल रिंग दो हो जाएंगी। सिंपल, अगर मैंने दो रिंग को एक रिंग के साथ जोड़ दिया टोटल रिंग तीन हो जाएंगी। यस मैम। तो बच्चों एक बार डायामीटर में चार रिंग्स हैं, एक बार डायामीटर में दो रिंग हैं और एक बार डायामीटर में तीन रिंग हैं। क्या डायामीटर कांस्टेंट होगा मेरे को कमेंट्स में बताओ बस, क्या डायामीटर कांस्टेंट होगा। अगर ऐसा होता रहा कभी चार रिंग, यस एवरीबॉडी, कभी चार रिंग्स, आई होप इट्स वर्किंग, लेट मी सी। यस ये क्या हो गया, ओके आई थिंक इट्स वर्किंग, टाडा। ओके तो अभी मुझे इतना बताओ, कभी चार रिंग, कभी दो रिंग और कभी तीन रिंग, तो क्या डायामीटर कांस्टेंट होगा? बिल्कुल नहीं। तो अगर डायामीटर कांस्टेंट नहीं है, मैंने आपको बोला कि डायामीटर तो हमेशा डीएनए का कांस्टेंट होना चाहिए, हमें दिखाई भी दे रहा है। इसीलिए नेचर, लुक एट द ब्यूटी ऑफ नेचर। ये आपने नहीं किया, ये मैंने नहीं किया, ये हमने सिर्फ ऑब्जर्व किया है, ये नेचर ने किया है। नेचर इतनी स्मार्ट है, उसको हमारी बिल्कुल जरूरत नहीं है। उन्होंने इसको कांस्टेंट कर दिया, इसको फाइनल कर दिया, मतलब हमेशा दो रिंग एक रिंग से जुड़ेगा या एक रिंग दो रिंग से जुड़ेगा, जिसकी वजह से क्या हो रहा है बताओ मुझे, वहां क्या हो रहा है? डायामीटर कांस्टेंट रह रहा है। समझ में आया? दिस इज डायामीटर को कांस्टेंट रखना है। हमेशा दो रिंग एक से जुड़ेंगी, एक दो से जुड़ेगा, दो एक से, एक दो से, राइट? इसीलिए डायामीटर को कांस्टेंट रखना है, यही रूल है बेस पेयरिंग का। कितने लोगों को समझ में आया बताओ? ये रूल है, इसकी ही वजह से एडिनिन हमेशा थायमीन से जुड़ता है और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन से जुड़ता है। यहां होती है दो रिंग्स, यहां होती है एक रिंग और रिंग टोटल बनती है तीन, इसलिए डायामीटर रहता है कांस्टेंट। और इनको कहते हैं प्यूरिंस, इनको कहते हैं पिरिमिडिन। बस मुझे इतना बताओ, क्या ये समझ में आया कि क्यों डायामीटर कांस्टेंट रहेगा और क्यों एडेनिन थायमिन से जुड़ेगा और गुआनिन साइटोसिन से जुड़ेगा? क्योंकि आपको डीएनए को कांस्टेंट रखना है। ये जो बैकबोन आपको नजर आ रही है, ये बैकबोन किसकी बनी है? ये बैकबोन बनी है शुगर और फॉस्फेट की। और बीच में डायामीटर को कांस्टेंट रखने के लिए कौन है, बीच के स्टेप्स कौन है? बीच के स्टेप्स हैं बेसेस, जो हमेशा बेस पेयरिंग करेंगे। क्यों करेंगे बेस पेयरिंग? क्योंकि आपको डायामीटर को कांस्टेंट रखना है। कॉपी कर लीजिए इस बात को। इज दैट क्लियर टू एवरीबॉडी? यस। एक से ये देखो, ये मैं दिख, और फिर मैं वापस जा रही हूं आपको। आपको यहां ग्वानिन दिख रहा है क्या? आपको यहां ग्वानिन दिख रहा है? देखो जी लिखा है ग्वानिन। क्या ग्वानिन के पास आपको दो रिंग्स नजर आ रही है सबको? यस मैम, यस। क्या आपको यहां एडेनिन नजर आ रहा है? क्या एडेनिन के पास आपको दो रिंग नजर आ रही है? Yes, अगर मैंने एडेनिन और ग्वानिन को जोड़ दिया तो टोटल रिंग हो जाएंगी चार। आप बताओ कभी आपने इसको ऐसे समझा था? इज दिस अ वेरी डायमीटर कॉन्स्टेंट क्यों है? बेस पेयरिंग क्यों हो रही है? बच्चों हर टॉपिक के, हर सब्जेक्ट के, हर कॉन्सेप्ट की जड़ तक जाना,
to be able to understand it, grasp it from a very fundamental point of view is very important. The DNA is constant diametered because it follows the rule of base pairing. The rule of base pairing is there to maintain the constancy of diameter. Diameter constant hai rule of base pairing ke liye. Base pairing ho rahi hai diameter ko constant rakhne ke liye. Is that clear? Agar main साइटोसिन को थाइमीन से जोड़ देती तो मेरे पास सिर्फ दो रिंग होती, पर हमेशा मैं दो रिंग को एक से जोड़ूंगी, दो रिंग को एक से जोड़ूंगी, ताकि हमेशा मेरे पास थ्री रिंग्स हो, जिसकी वजह से डायामीटर कांस्टेंट हो. कितना होता है कांस्टेंट डायामीटर, मैं आपको आने वाली क्लासेस में डिटेल में समझाऊंगी. इज दैट क्लियर विद दिस ब्यूटिफुल डायग्राम? अब एक चीज और, ये क्या है पांच कार्बन वाला, एक दो तीन चार पांच, ये क्या है? इज दिस अ शुगर? यस. इज दिस अ फॉस्फेट? यस. व्हाट इज द शुगर फॉस्फेट डूइंग? इज इट द बैकबोन? यस. What is it? It is a backbone. Is that clear? ये अब मुझे एक एक करके सब कुछ बताओ. तो ये हमारा backbone हो गया, अच्छे से लिखते हैं. ये हमारा backbone हो गया. हाँ जी मैम. क्या मेरा जो backbone है DNA का, is it made up of sugar plus phosphate? Yes. Is this also the backbone? Yes. Is this also made up of sugar plus phosphate, the backbone? Yes. It is also made up of sugar and phosphate. Can you see this bond between the phosphate and the sugar? And the sugar can be easily recognized by five carbons. Can you see that bond? That bond is called the phospho, because there is a phospho, and the phospho is forming a bond on both the sides with the sugar. Phosphate aapko dikh raha hoga beech mein, on both the sides it's forming a bond. It's called the diester bond. What is it called? Phosphodiester. Any doubts with the phosphodiester? Do you see this bond? Do you see this bond between the sugar and the base? Do you see the bond between the sugar and the base? Let me make this bond also red. This bond is called the glycosidic. It's a bond between a carbohydrate and any other molecule. Carbohydrate और किसी भी molecule के बीच का bond कहलाता है glycosidic bond. और आपको G और C के बीच में दिख रहे हैं, यहाँ तीन points हैं bond बनाने के लिए. तो यहाँ तीन, यहाँ सिर्फ दो points हैं bond बनाने के लिए. This is called the hydrogen bond. Which bond? Hydrogen bond. Hydrogen bond is the weakest bond. Easily toot jata hai. Kaun todta hai? I will tell you. I will tell you in subsequent classes. And the phosphodiester bond or the backbone is one of the strongest bonds. So DNA double helix, kya aapko ye baat bahut easily samajh mein aa rahi hai ki DNA is made up of sugar, बेस एंड फॉस्फेट, जैसे मैंने आपको बताया. जब तीनों चीजें जुड़ती है तो उसको न्यूक्लियोटाइड कहते हैं. क्या कहते हैं? न्यूक्लियोटाइड. जब सिर्फ दो थी तो उसको न्यूक्लियोसाइड कहते हैं. राइट एवरीबॉडी. जी और सी और ए टी के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स, बैकबोन शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट, शुगर फॉस्फेट का जो बैकबोन के बॉन्ड्स है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, और शुगर और बेस के बीच में जो बॉन्ड है वो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, और नाइट्रोजनस बेसिस के बीच का बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड. क्या आपको यह भी समझ में आ गया कि ये बॉन्ड क्यों बनाएगा? मैंने आपको इतनी डिटेल में बताया, ये बॉन्ड इसीलिए बनाएगा बिकॉज मुझे डायामीटर कॉन्स्टेंट रखना है. डीएनए को मैं ऐसे जिगजैग नहीं बनाऊंगी. वो भी होता है, वो एबनॉर्मल डीएनए जेड, जिसके बारे में मैं अगली क्लास में डिटेल में बताऊंगी. डन. सो ये हाइड्रोजन बॉन्ड्स. एनी डाउट्स आस्क मी नाउ, आई एम वेटिंग. क्लिक अ स्नैपशॉट, क्लिक अ स्नैपशॉट. Yes, तो यहीं से अभी हम जल्दी से शुरू करने वाले हैं. आगे मैं आपको थोड़ा सा चारगाफ्स रूल के बारे में बताती हूं. चले आगे. सो लेट मी मूव अहेड एंड टेल यू अबाउट चारगाफ्स रूल. कूल. चलो तो बच्चों, लेट्स डू अ क्विक रीकैप जितनी चीजें अभी तक हमने देखी हैं. लेट्स डू अ वेरी क्विक रीकैप ऑफ ऑल दैट वी हैव डन एंड देन लेट्स गेट मूविंग टुवर्ड्स रेप्लिकेशन. राइट एवरीबॉडी. सो अभी तक हमने क्या क्या देखा है? हमें पता है डीएनए इज मेड अप ऑफ थ्री मेन थिंग्स. आई हैव जस्ट टोल्ड यू क्या है वो तीन चीजें.
correct. Everybody is speaking very well. One main thing is called a sugar. Another main thing is called a base. And the third and the most important main thing is called the phosphate. In fact, bases bhi bahut important hai, but phosphate stability ke liye bahut zyada important hai. Kyunki aapko pata hai ki sugar aur phosphate ki backbone hoti hai. So hame ye bhi pata hai, maine aapko padhaya hai ki sugar aur phosphate ki backbone hai aur jo nitrogenous bases hain, aur maine abhi aapko itna acha chart bana ke bataya tha क्यों नाइट्रोजन एक मैक्रोन्यूट्रिएंट है, क्योंकि नाइट्रोजन के बेसिस बीच में लगे हुए हैं. सो यू नो दैट दिस, यस दिस इज द बैकबोन. देयर इज बैकबोन ऑन बोथ द साइड्स एंड दीज आर लाइक द रंग्स ऑफ द लैडर. दिस इज अ बैकबोन, यस दिस इज अ बैकबोन, यस एंड दीज आर लाइक द एब्सोल्यूटली राइट रंग्स ऑफ द लैडर. लेट अस डू वन मोर क्विक रिकैप. सो वी हैव अ शुगर फॉस्फेट, अ शुगर फॉस्फेट, a sugar phosphate. So what is this called, the sugar phosphate? Ye kya hai? What is this? This is the backbone and the backbone. Ye wala bond, kyunki phosphate dono taraf bond bana raha hai. I will do a quick recap. It's called the phosphodiester bond. Ye wale bond, the weak bonds to break them are the hydrogen bonds. And these bonds are the glycosidic bonds. तो ये जो चीजें हैं, द शुगर, द बेस, द फॉस्फेट एंड दीज थ्री बॉन्ड्स, द फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, द ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड एंड द हाइड्रोजन बॉन्ड्स, टुगेदर दीज मॉलिक्यूल्स, दीज यू नो जंक्शंस, दीज forces between the two molecules, glycosidic bond, phosphodiester bond and nitrogen bond, together ye kya banayenge bachcho, together ye kya banayenge hamare liye DNA. Is that clear? To ye sab milkar sugar base aur phosphate aur inko jodne wale jitne ye teeno bonds hain, I repeat, sugar base aur phosphate aur inko jod kar rakhne wale jo ye bonds hain, ye hamare liye kya bana rahe hain DNA. Let us look at that in a little more detail. Chaliye, so let's move ahead and let's do that in a little more detail. तो ये हमें पता है, यस ये भी हमने देखा हुआ है, ये हमारी बैकबोन है ऑरेंज और ग्रे मटेरियल की, ये भी हमारी बैकबोन है ऑरेंज और ग्रे मटेरियल की, और ये क्या लगे हुए हैं बीच में, ये है हमारे नाइट्रोजनस बेसिस. जब मैं एडेनिन और थाइमिन की बात करती हूं तो उनके बीच में नाइट्रोजन बेसिस के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं, जब मैं ग्वानिन और साइटोसिन की बात करती हूं तो उनके बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं. एनी डाउट्स? Yes, ये bonds weak होते हैं, आपको पता है sugar phosphate के bonds weak हैं. Please see this, sugar phosphate के bonds weak हैं. Sugar phosphate तो backbone है. Yes, तो sugar phosphate backbone है और ये hydrogen के जो bonds हैं, is that clear? Hydrogen के बीच के bonds weak हैं, which are between the nitrogenous bases, और side में sugar phosphate की backbone है. तो बच्चों, is it looking like this? क्या ये हमें ऐसा नजर आ रहा है लैडर की तरह? तो अभी आपको इसको कुछ नहीं करना, यू जस्ट हैव टू टेक इट एंड ट्विस्ट इट. तो आप इसको, ये ऐसा लैडर की तरह है, इसके बीच में ये स्टेप्स और रंग्स ऑफ लैडर है, आप लीजिए और इसको ट्विस्ट करिए. सो द मोमेंट यू टेक इट एंड यू ट्विस्ट इट, इट बिकम्स अ हेलिक्स. आई रिपीट, आप इसको लीजिए और इसको ट्विस्ट करिए और ये क्या बन जाएगा, हेलिक्स. राइट एवरीबॉडी? तो चलो ये देखते हैं, करेक्ट एवरीबॉडी? तो यही जो चीज है हमने देखी है कि आपका ये क्या होगा. यस, इज दिस अ शुगर फॉस्फेट बैकबोन, जिसमें मैं इतनी देर से एम्फेसाइज कर रही थी, एक ग्रे कलर का शुगर और फॉस्फेट का अल्टरनेट कर रहा है, एक शुगर फॉस्फेट, एक शुगर फॉस्फेट, एक शुगर और एक और फॉस्फेट. तो ये अल्टरनेट कर रहा है और अल्टरनेट करके इसने क्या बना दिया है, बैकबोन. और बीच में जो स्टेप्स की तरह है, ये क्या है, बीच में जो स्टेप्स की तरह है, ये है नाइट्रोजन बेसिस. क्या है? नाइट्रोजन के बेसिस. अगर बेस एडेनिन और थाइमिन का है तो दो हाइड्रोजन बॉन्ड, अगर बेस ग्वानिन और साइटोसिन के हैं तो तीन हाइड्रोजन बॉन्ड. एनी डाउट्स? कूल एवरीबॉडी, अंडरस्टूड? यस. और अब मैं आपको बताती हूं ये कब टर्न लेगा, ये जो टर्न ले रहा है इसका डायामीटर कितना होगा,
कितने टर्न के बाद ये स्पाइरल पूरी तरह घूम जाएगा, कितने बेस के बाद स्पाइरल पूरी तरह घूम जाएगा, जब स्पाइरल घूमेगा तो कितने तरह के ग्रूव्स बनेंगे, दो बेसिस दो कदमों के ऊपर, स्टेप्स के दो कदमों के ऊपर कितनी जगह है, ये सबका सब हम डिटेल में पढ़ते हैं. इज इट क्लियर? यस बच्चों, अभी आप ये समझो कि अभी तक हमने एनसीईआरटी शुरू भी नहीं की है और हमें इतनी डिटेल में इतना कुछ मालूम है. सो जस्ट वेट एंड वॉच, एक बार हमारी एनसीईआरटी जब शुरू हो जाएगी ये वाला चैप्टर हमें बहुत डिटेल में आने लग जाएगा. इज दैट क्लियर? तो जितने लोगों को ये स्ट्रक्चर क्लियर हो गया कि शुगर फॉस्फेट की बैकबोन है और बीच में नाइट्रोजनस बेसिस लगे हुए हैं, आई वॉन्ट ऑल ऑफ देम इज अ प्लेन गोइंग अबव. Yes, we'll just wait for one second. Let the plane pass away. Okay. So yeah, तो जितने लोगों को ये समझ में आ गया कि बैकबोन आपकी शुगर और फॉस्फेट की है और बीच में नाइट्रोजनस बेसिस लगे हुए हैं, वो सारे लोग अभी थम्स अप करेंगे ऑन माय स्क्रीन नाउ. Yes, excellent. तो चलो आगे बढ़ते. तो इसी बैकबोन को, इसी स्पाइरल को मैंने क्या कर दिया है? ट्विस्ट. इसी बैकबोन को, स्पाइरल को मैंने क्या कर दिया है? एक्सलेंट, ट्विस्ट कर दिया है. डन. तो यहीं पे मैं आपका एक छोटा सा क्विज लेना चाहती हूं. याद करिए, थोड़ी देर पहले मैंने आपको एक ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफ दिखाई थी. किन लोगों की थी वो ब्लैक एंड व्हाइट फोटो और उन लोगों ने क्या ढूंढ के दिखाया था? तो मैं थोड़ा सा साइड में जा रही हूं और आप आंसर करेंगे क्विज ऑन माय स्क्रीन नाउ. चलो, वॉटसन एंड क्रिक वर अवॉर्डेड नोबेल प्राइज 1953 में. इन्होंने स्ट्रक्चर दिया और 1962 में इनको नोबेल प्राइज मिला. किस लिए मिला? चलो बताओ. सो वॉटसन एंड क्रिक वर अवॉर्डेड नोबेल प्राइज ऑन शोइंग दैट. क्या उन्होंने यह बताया कि डीएनए डबल हेलिकल है? क्या उन्होंने यह बताया कि डीएनए इज कंपोज ऑफ पेंटोज शुगर? यस. क्या उन्होंने बताया आरएनए इज डबल हेलिकल? या उन्होंने बताया डीएनए इज द जेनेटिक मटीरियल? क्या बताया उन्होंने? Yes, obviously, जैसा कि आप देख चुके हो, yes, pentose sugar, nitrogenous bases and phosphate, sugar, base and phosphate, right? Bases वगैरह सबके बारे में तो चारगास ने बताया, जो कि मैं आपको बताऊंगी डिटेल में, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले कहानी भी सुनाई थी. Yes, एक साइंटिस्ट था, उसका नाम था एडविन चारगास. मैं आपको शुरू से ये कहानी में बता रही हूं. Yes, वो बायोकेमिस्ट था, उसने केमिकल एनालिसिस दिया. आरएनए की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं. डीएनए इज जेनेटिक मटेरियल इन्होंने डिस्कवर नहीं किया है. Yes, इन्होंने सिर्फ ये बोला कि डीएनए एक डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है. किसकी बात सुन के बोला? मॉरिस विल्किंस और रोजालिंड फ्रैंकलिन के एक्सपेरिमेंट के बाद इन्होंने ये प्रूव करके दिखाया. सो व्हाट इज द राइट आंसर? डीएनए इज डबल हेलिकल. वॉटसन एंड क्रिक ने डबल हेलिकल मॉडल एक वर्किंग मॉडल है, एक फंक्शनल मॉडल है. इस मॉडल के बेसिस पे रेप्लिकेशन होती है. ये सारी चीजें उन्होंने करके हमें दिखाई. एक मॉडल है, ये वर्किंग मॉडल है, ये फंक्शनल मॉडल है. ये सारी चीजें हमें वॉटसन एंड क्रिक ने करके दिखाई. इज दैट क्लियर? चलो, so let's move ahead. अब हम आते हैं चारगाफ रूल पे. तो एरविन चारगाफ करके एक पर्सन था. ये पर्सन एक बायोकेमिस्ट था. देखो बच्चों, डीएनए की जब स्टडी हुई ना, मतलब आप कहानी की तरह समझो, इतना प्यारा और इतना मतलब मजेदार कहानी है ये. जब ये बात शुरू हुई डीएनए की, तो सबसे पहले याद करो, सबसे पहले हमने ये पढ़ा हुआ है, सबसे पहले एक साइंटिस्ट आया फ्रेडरिक मिशर के नाम से. किस नाम से? फ्रेडरिक मिशर. इसने बोला कि जो सेल के बीच की चीज है, मुझे नहीं पता उसका कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, मुझे नहीं पता कि वो प्रोटीन है, डीएनए है, क्या है. उसने बोला ये थोड़ा सा एसिडिक मटीरियल है और इसको हम न्यूक्लियन के नाम से कहते. डन. वो पॉइंट नंबर वन था. फिर एक आदमी आया, उसका भी नाम सेम था फ्रेडरिक, पर यहां लगा हुआ था ग्रिफिथ. इसने बोला कि जो भी वो मटेरियल है, उसके पास क्षमता है कि वो एक सेल से निकल के दूसरे सेल में चला जाएगा, और जब वो एक सेल से निकल के दूसरे सेल में जाता है तो कोई करामात करके दिखा सकता है, कुछ अलग करके दिखा सकता है. इसको उसने बोला कि वो क्या चेंज करेगा? ट्रांसफॉर्मेशन. तो वो जो जा रहा है, इन्होंने नाम दे दिया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल का. डन. इज दैट क्लियर? यस. तो एक आदमी था फ्रेडरिक मिशर, एक आदमी था फ्रेडरिक ग्रिफिथ, राइट. और उसके बाद जो था हर्षी चेज, बहुत लोग आए, उनके बारे में मैं भी दो मिनट में पढ़ाई के पे आपको बताने वाली हूं. उसके बाद एक और आदमी आया, उनका नाम था रोजालिंड फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस. इन लोगों ने बोला कि वो जो भी चीज है जो बीच में है, उसका जो स्ट्रक्चर है ना,
वो लगभग ऐसा है, हेलिकल शेप का है. इन्होंने एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी का एक्सपेरिमेंट किया और ज्यादा काम किया रोजालिन फ्रैंकलिन ने. इन्होंने एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी का काम किया. इन्होंने क्या किया अगर मुझे आपको बताना हो तो रोजालिन फ्रैंकलिन ने क्या किया, चलो मैं आपको बताती हूं. रोजालिन फ्रैंकलिन ने, बहुत इंटरेस्टिंग है ये, ध्यान से सुनो. रोजालिन फ्रैंकलिन ने यस एक टेस्ट ट्यूब ली, इसके अंदर मान लो डीएनए जैसा भी था वैसा डाला, यहां पे एक्सरे डाला और फोटोग्राफिक फिल्म पे एक्सरे से एक्सपोज होकर डीएनए का स्ट्रक्चर बन गया. तो जब इन्होंने फोटोग्राफिक फिल्म को देखा वहां पे एक हेलिकल स्ट्रक्चर बना हुआ था. इसने बहुत फोटोज निकाली पर फोटोग्राफ नंबर 51 में बहुत ज्यादा क्लियरली एक हेलिकल स्ट्रक्चर नजर आया. फोटोग्राफ नंबर 51 में एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी एक्सपेरिमेंट किया. कौन सा एक्सपेरिमेंट किया? लेट मी राइट दैट डाउन. एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी. कौन सा एक्सपेरिमेंट किया? एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी. और जब इन्होंने एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी एक्सपेरिमेंट किया तो इन्होंने देखा कि एक इमेज आई इनके सामने, बहुत फोटोज ली इन्होंने पर एक इमेज आई, उसका नाम इन्होंने फोटोग्राफ नंबर 51. अगर आप नेट पे पढ़ोगे आप यू विल बी बैफल्ड अमेज्ड कि इन्होंने कितना काम किया. और फोटोग्राफ नंबर 51 में हेलिक्स नाम का स्ट्रक्चर आया. तो बेसिकली बच्चों, बेसिकली जो दो साइंस थे वॉटसन एंड क्रिक, उन्होंने आधी इंफॉर्मेशन एर्गिन, हर जगह आधी अधूरी इंफॉर्मेशन थी. वॉटसन एंड क्रिक ने भी बहुत कमाल का काम किया, उन्होंने हर जगह से इंफॉर्मेशन को इंटीग्रेट करके एक डेटा को मैनेज करके सारी इंफॉर्मेशन को एक साथ आपके सामने डीएनए के स्ट्रक्चर के फॉर्म में प्रेजेंट कर दिया. तो इन्होंने रोजालिन फ्रैंकलिन और मॉरिस विल्किंस ने आपको बोला कि हो सकता है वो हेलिक्स शेप का हो. क्या बोल दिया आपको? हो सकता है वो हेलिक्स शेप का हो. और चारगाफ नाम का जो साइंटिस्ट था, चारगाफ, इन्होंने कहा कि चार केमिकल्स हैं, एडेनिन, थायमिन, ग्वानिन और साइटोसिन, ये डीएनए बनाते हैं और ये चारों केमिकल्स जो हैं वो नाइट्रोजनस बेस पेयर्स के होते हैं. राइट, एडेनिन मस्ट पेयर विथ थायमिन. इन्होंने कहा एडेनिन जो है वो दो हाइड्रोजन बॉन्ड थायमिन के साथ बनाएगा. याद करो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि अगर मैंने बताया था डीएनए को हमें कांस्टेंट डायमीटर का रखना है. वेरी गुड. मैंने आपको बताया था डीएनए को हमें कांस्टेंट डायमीटर का रखना है और उसको कांस्टेंट डायमीटर के लिए रखने के लिए दो बॉन्ड्स वाले को, दो साइकिल वाले को मुझे एक रिंग वाले के साथ जोड़ना है, दो रिंग वाले को मुझे एक रिंग वाले के साथ जोड़ना है. राइट, तो दो रिंग वाले स्ट्रक्चर कौन है? एडेनिन और ग्वानिन. और ये क्या कहलाते हैं? प्यूरिन्स. एक एक रिंग वाले स्ट्रक्चर कौन है? थायमिन और साइटोसिन. और ये क्या कहलाते हैं? पिरिमिडिन. इज दैट क्लियर? यस एवरीबॉडी. सो एडेनिन मस्ट पेयर विथ थायमिन, ग्वानिन मस्ट पेयर विथ साइटोसिन, एडेनिन थायमिन के साथ. तो बच्चों अगर यहां पे मेरे पास एक स्ट्रैंड पे पांच एडेनिन होंगे तो ऑब्वियसली यहां पे मेरे पास पांच थायमिन होंगे. तो जितना एडेनिन उतना थायमिन. अगर मेरे पास इधर पांच ग्वानिन हुए तो मेरे पास इधर भी पांच साइटोसिन होंगे. जितना ग्वानिन उतना साइटोसिन. इज दैट क्लियर? Is this clear? ये किन्होंने चारगाफ, ये चारगाफ का रूल है कि एडेनिन इज इक्वल टू थायमिन, ग्वानिन इज इक्वल टू साइटोसिन. इक्वल टू भी है और बॉन्ड भी बनाएगा. इक्वल टू भी है क्योंकि जितना, देखो बच्चों इस पे इतने एमसीक्यूज आते हैं, आपको पता होना चाहिए डीएनए डबल स्ट्रैंडेड है, आपको पता ही है, आप बहुत स्मार्ट बच्चे हो मेरे. यस, तो अगर इधर थायमिन है तो इधर एडेनिन, इधर ग्वानिन है तो इधर साइटोसिन. Yes, obviously, बीच में वो जो बॉन्ड बनाएंगे वो दो और तीन बनेंगे, वो बात दूसरी है, that's a different story. पर जितना है वो क्वांटिटी भी बराबर होगा. इज दैट क्लियर? एडेनिन इज इक्वल टू थायमिन, यस, एंड ग्वानिन इज इक्वल टू साइटोसिन. चले थोड़ा सा और करवाती हूं और फिर हम कहां से शुरू करने वाले सुपर कूल क्लासेस फ्रॉम आर एनसीईआरटी.
तो इससे हमें पता चला कि बहुत सारे टाइप्स ऑफ डीएनए हैं. ये जो एक स्लाइड मैं आपको दिखा रही हूं ये एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो अलग अलग कंडीशन, कोई नेचुरल कंडीशन या कोई हम आर्टिफिशियल जब लैबोरेटरी में डीएनए बनाते हैं, डीएनए को आइसोलेट करते हैं, एक सेल से निकालते हैं, उसको प्यूरिफाई करते हैं, उसको क्रिस्टल फॉर्म में ऑब्जर्व करते हैं, तो हमें बहुत सारे अलग अलग टाइप्स ऑफ फॉर्म्स ऑफ डीएनए नजर आते हैं. राइट, इज दैट क्लियर? जब मैं डीएनए को आइसोलेट करूंगी, किसी सेल से निकालूंगी, उसको प्यूरिफाई करूंगी, उसमें अगर कोई हिस्टोन बॉडीज, कोई अननेसेसरी मटेरियल लगा होगा उसको अलग करूंगी और उसको माइक्रोस्कोप के नीचे बैठकर देखूंगी, तो मुझे अलग अलग टाइप के डीएनए नजर आएंगे. तो एक टाइप का डीएनए होता है ए बी सी डी एंड जेड, ये सारे मेरे लिए टाइप्स ऑफ डीएनए. जब वॉटसन एंड क्रिक ने एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने अपना एनालिसिस डाला, ये एमसीक्यू के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कितने टाइप्स ऑफ डीएनए हैं. इज दैट क्लियर? तो जब वॉटसन एंड क्रिक ने एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने किया तो उनको ए डीएनए और बी डीएनए मिले. वेरी इंपॉर्टेंट, हर चीज में मैं स्माइली बना रही हूं, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. डन. वॉटसन एंड क्रिक ने जिसपे एक्सरे स्टडी की, जो सबसे ज्यादा पढ़ा हुआ सबसे इंपॉर्टेंट डीएनए है वो है बी डीएनए. कौन सा डीएनए? बी. तो पहले टाइप्स कौन से? ए बी सी डी. ए बी सी डी तो आपको इजीली याद रह जाएगा, और जेड. वॉटसन एंड क्रिक ने जिसपे काम किया वो है आपका बी डीएनए. कौन सा? बी डीएनए. इज दैट क्लियर? जेड डीएनए डिस्कवर किया साइंटिस्ट ने, जिनका नाम था एंड्रयू वैंग एंड अलेक्जेंडर रिच. हो सकता है ये एमसीक्यू में आए. ए बी सी एंड डी डीएनए आर राइट हैंडेड, मतलब अगर डीएनए ऐसा है तो इट्स अ राइट हैंडेड हेलिक्स, ट्विस्टेड राइट हैंडेड, वेयर एज जेड डीएनए इज लेफ्ट हैंडेड. ये भी एग्जाम में आ सकता है. जेड डीएनए इज अ लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स ट्विस्टिंग ऑन द लेफ्ट साइड, दीज आर ऑल राइट हैंडेड. ये एमसीक्यू में आ सकता. एंड स्ट्रक्चर of the BDNA is the most important point. Is that clear? Structure of the BDNA is the most important point. Please इसका एक snapshot ले लीजिए. आप सब हमारे सुपर कूल स्नैपशॉट्स टेलीग्राम लिंक में शेयर कर रहे हैं. यस, दैट्स वेरी गुड. टेलीग्राम पे आप लोग आ चुके हैं, जुड़ चुके हैं, स्नैपशॉट शेयर कर रहे हैं. ऑसम. चलिए इसका स्नैपशॉट लीजिए एक. यस, एक्सेलेंट. अब आ जाइए आप बी डीएनए हेलिक्स पे. राइट एवरीबडी, बी डीएनए जो कि सबसे इंपॉर्टेंट डीएनए है, जो कि सबसे एक्सेप्टेड डीएनए और जिसको इन्होंने स्टडी किया था, वो बी डीएनए. तो आज की क्लास खत्म करने से पहले मैं आपको थोड़ा बहुत बी डीएनए के बारे में समझाना चाहती हूं. वेरी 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 इंपॉर्टेंट बी डीएनए. क्या आपको ये लाइन लगभग बीच से जाती हुई नजर आ रही है? मतलब अगर ये ऐसा हो और बीच में लाइन है, उसके आसपास आपने इसको ट्विस्ट कर दिया है, तो ये लाइन लगभग आपको बीच से जाती हुई नजर आ रही है. जब ये ऐसे जा रहा है तो एक तरफ, तो या ये देखो ऐसे ट्विस्ट होता हुआ जा रहा है. यस एवरीबडी, क्या ये एंगल आपको थोड़ा छोटा नजर आ रहा है और ये टर्न आपको थोड़ा बड़ा नजर आ रहा है? मैं ब्लैक कलर का पेन ले लेती हूं. क्या वो टर्न यस, तो जो छोटा टर्न है उसको हम माइनर ग्रूव कह सकते हैं जब वो ट्विस्ट हो रहा है, और जो बड़ा है उसको हम मेजर ग्रूव कह सकते हैं. माइनर ग्रूव और मेजर ग्रूव. डन एवरीबडी. ये लाइन जो बीच से पास हो रही है, इसके इधर भी 10 और इधर भी 10, तो टोटल डायामीटर हो जाता है 20 एंगस्ट्रॉम. कितना डायामीटर हो जाता है? 20 एंगस्ट्रॉम. मतलब डीएनए का, जैसे मैं आपको शुरू से बता चुकी हूं, डीएनए का एक कॉन्स्टेंट डायामीटर होगा, डीएनए का कांस्टेंट डायमीटर होगा 20 एंगस्ट्रॉम. आप बताओ, यहां से आप यहां घुमा रहे हो तो आपको यहां से यहां तक एक टर्न पूरा हो गया. मैं टर्न लिख रही हूं, एक पूरा टर्न हो गया, फिर दोबारा अगला टर्न शुरू हो रहा है. मतलब अगर आप डीएनए को ट्विस्ट कर रहे हो तो आपने ये छोटा टर्न लेके बड़ा टर्न लेके आप पूरा उसी जगह आ गए. छोटा टर्न बड़ा टर्न लेके आप उसी जगह आ गए. दोबारा छोटा टर्न बड़ा टर्न लेकर आप उसी जगह आ गए. तो ये आपका एक पूरा टर्न खत्म हो जाता है.
एक पूरे टर्न पे, एक दो तीन चार पांच छ सात आठ नौ दस, एक दो लिख लेते हैं, तीन चार पांच छ सात आठ नौ दस, तो एक पूरे टर्न में वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, आई रिपीट, एक पूरे टर्न में, मैं सब कुछ मिटा के दोबारा बताती हूं, राइट? आपको एक छोटा एंगल नजर आ रहा है माइनर ग्रूव, बड़ा एंगल नजर आ रहा है मेजर ग्रूव, राइट एवरीबडी? माइनर ग्रूव मेजर ग्रूव, माइनर ग्रूव मेजर ग्रूव, डन एवरीबडी? अगर आप पूरे बेसिस गिनो, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन, तो आपको क्या 10 नजर आ रहे हैं पूरे? यस, दो बेस पेयर के बीच का डिफरेंस है 3.4 एंगस्ट्रॉम, दो एडजेसेंट बेस पेयर्स का, 10 बेस पेयर्स के बीच का डिफरेंस है 34 एंगस्ट्रॉम। सो डायमीटर होता है 20 एंगस्ट्रॉम, जो वॉटसन एंड क्रिक का मॉडल है, बेसिस पर टर्न होते हैं 10, दो कंप्लीट टर्न के बीच में 34 एंगस्ट्रॉम, दो के बीच में 3.4 एंगस्ट्रॉम, ये चारों चीजें क्लियर है? दोनों स्ट्रैंड्स राइट हैंडेड हेलिक्स, राइट हैंडेड हेलिक्स है ये बीडीएनए, इज दैट? ये बहुत सिंपल है, माइनर ग्रूव मेजर ग्रूव, खुद ही देखो, मेजर ग्रूव डायामीटर 20 एंगस्ट्रॉम इन वन कंप्लीट टर्न, 10 बेसिस, डिस्टेंस बिटवीन टू बेसिस, डिस्टेंस बिटवीन इनटू 10, डिस्टेंस बिटवीन 10 बेसिस, राइट? और अलग अलग ग्रूव बनेंगे अलग अलग विड्थ के, तो जो छोटी विड्थ माइनर ग्रूव, बड़ा विड्थ मेजर ग्रूव, मेजर एंड माइनर ग्रूव, 100% एमसीक्यू क्वेश्चन, 100% बोर्ड एग्जाम क्वेश्चन, 100%, इज दैट क्लियर? दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए। सो द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए इज कि डीएनए के पास दो बैकबोन है जो शुगर और फॉस्फेट की बनी है, डीएनए के सेंटर में रंग्स ऑफ लैडर में आपके नाइट्रोजनस बेसिस लगे हुए हैं, डीएनए ट्विस्ट होता है राइट साइड को, डीएनए के पास माइनर और मेजर ग्रूव है, डीएनए के एक कंप्लीट टर्न में 10 बेस पेयर है, 34 एंगस्ट्रॉम के बाद एक टर्न कंप्लीट होता है, दो बेस पेयर के बीच में डिस्टेंस होता है 3.4 एंगस्ट्रॉम, इज दैट क्लियर? डीएनए के बेसिस एडिनिन और थाइमिन, गुआनिन और साइटोसिन के बाद हाइड्रोजन बॉन्ड्स, शुगर फॉस्फेट के बीच में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, शुगर और बेस के बीच में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड, डन? मेरे को अब ये कंफर्म्ड है कि स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए तक आप सब जेम्स बॉन्ड बन चुके हो, येस और नो ऑन माई स्क्रीन, डन? तो अभी मैं क्लास में आपसे 3 सवाल करने वाली हूं जिनके जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए, येस एवरीबडी? एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी किसने करी थी, कम ऑन इन द कमेंट सेक्शन, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी किसने करी थी, कौन से दो साइंटिस्ट थे, केमिकल एनालिसिस ऑफ डीएनए किसने करा था, कौन सा साइंटिस्ट था, और लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स कौन सा होता है, लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स वाला डीएनए कौन सा? सो मैंने आपसे 3 सवाल किए हैं, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी साइंटिस्ट का नाम बताइए, केमिकल एनालिसिस ऑफ डीएनए यस किसने किया, लेफ्ट हैंडेड हेलिक्स कौन सा होता है, चलिए डन एवरीबडी, सुपर कूल सुपर कूल सुपर ऑसम। तो अगली क्लास में रेप्लिकेशन मॉडल ऑफ डीएनए के साथ हम अमेजिंग क्लास शुरू करेंगे, पहले हम एनसीईआरटी से पूरा रिवाइज करेंगे, यहां तक पहुंचेंगे और उसके बाद हम रेप्लिकेशन मॉडल डिटेल में शुरू करेंगे, कूल एवरीबॉडी? तो चलिए इसी के साथ आज की क्लास को हम विश्राम देते हैं, फॉर्म्स ऑफ डीएनए हमने देख लिया है, स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए स्पेशली बी डीएनए हमने देख लिया है, डन एवरीबडी? चारगाफ्स रूल हमें पता है, एडिनिन थाइमिन के बारे में डिटेल में हमें पता है, यस वॉटसन एंड क्रिक ने नोबेल प्राइज क्यों जीता था हमें पता है, डबल स्ट्रैंडेड फॉर्म हम देख चुके हैं, बैकबोन पूरी की पूरी हम देख चुके हैं, और आज मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड भी बताना चाहती हूं। प्लीज इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए ताकि संडे को आने वाले एक्स्ट्रा लेक्चर्स आप बिल्कुल भी मिस ना करें। सक्सेस स्टोरीज लॉन्च हो चुकी है, बहुत ऐसे बच्चे हैं वेदांतों के जो अपनी मंजिल को पा चुके हैं, देयर आर पीपल हु रियलाइज देयर ड्रीम्स डिजायर्स एस्पिरेशंस एंड पोटेंशियल फ्रॉम दिस वेरी प्लेटफॉर्म, यस।
सो प्लीज इन स्टोरीज को देखिए ताकि आप मोटिवेट हो सकें। प्लीज हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, बहुत ही एक्टिव टेलीग्राम ग्रुप है। यू कैन चैट विद टीचर्स, हैव डिस्कशंस, असाइनमेंट्स पोल, कब सेशन लाइव जा रहा है, क्या हो रहा है, प्लीज ज्वाइन अ टेलीग्राम ग्रुप नाउ एंड ऐप के थ्रू गेट योर फ्री सेशन पीडीएफ। राइट एवरीबॉडी, अपना मोबाइल नंबर वगैरह डालकर अपडेट करके रजिस्टर कर लीजिए, क्लासेस एंटर कर लीजिए, कौन से क्लास के मेंबर्स हैं आप, प्रीवियस कैसे मोटिवेशनल स्टोरीज हैं, केमिस्ट्री बायोलॉजी फिजिक्स सब कुछ अवेलेबल है ऐप पे। डन एवरीबॉडी, सो प्लीज डाउनलोड द ऐप, डाउनलोड द वेदांतु लिंक। सो ऑन बिहाफ ऑफ द सुपर कूल ऑनलाइन पाठशाला, दिस इज डॉक्टर वाणी साइनिंग ऑफ फॉर द डे। बाय बाय, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट क्लास, बाय।